नमस्कार साथियों, आप लोगों के आसपास अगल बगल कुछ ऐसे लोग जरूर मिल जाते होंगे जो हमेशा खांसते, छींकते, कफ की प्रॉब्लम, कमजोरी और चिड़चिड़े, दुबले पतले कमजोर, ऐसा लगता है कि उनको टीबी हुई है। इस तरह की समस्याओं को लिए हुए जरूर रहते हैं। आप उनको देखते होंगे तो अक्सर क्या है कि वो कुछ न कुछ खांसी से संबंधित, कफ से संबंधित समस्याओं को लिए ही रहते हैं। जब उनसे बात करो तो वो यही कहेंगे, भैया बहुत परेशान हैं, खांसी बहुत आ रही है, कफ बहुत आ रहा है, देखने में ऐसे दुबले पतले कमजोर, जैसे ऐसा लगता है कि उनको ट्यूबरकुलोसिस है, यानी कि ट्यूबरकुलर डायथिसिस है। जब आप उनको फिजिकली आप देखते हो, उनको टच करते हो तो उनके ग्लैंड्स में भी सूजन रहती है, उनके जैसे गर्दन में गिल्टी, मैंडिबुलर ग्लैंड, यानी इस तरह की समस्याएं उनको रहती है। साथियों, क्या आपके भी आसपास में कोई इस तरह का है या आपके परिवार में कोई इस तरह की समस्याओं से ग्रसित है? तो मैं डॉक्टर एस.बी. तिवारी कल्याण जी आज अपने YouTube चैनल के माध्यम से आपको देखिए इस तरह के रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट से संबंधित समस्याओं का कैसे निराकरण कराता हूं। और इसके साथ ही साथ साथियों, कुछ और भी महत्वपूर्ण समस्याएं जैसे हार्ट की समस्या, हमारे मेल पुरुषों के लिए कुछ समस्याओं का एक बहुत ही महत्वपूर्ण समाधान मैं आप लोगों के सामने लेकर के आया हूं। जी हाँ साथियों, आज हम बात करेंगे होम्योपैथी की स्पॉन्जिया टोस्टा की। स्पॉन्जिया का नाम आते ही एक बहुत ही दमदार, गंभीर और ठोस दवा का चेहरा सामने आता है, जो ये दर्शाता है कि हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक को मजबूती के साथ सपोर्ट करने वाली ये दवा के रूप में स्पॉन्जिया जानी जाती है। साथियों, तो आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक आज की जानकारी को सुनना है, इसलिए कि अगर आपको भी रिस्पायरेटरी से संबंधित समस्याएं हैं और आप उसको जो है इलाज करा करके परेशान हैं, तो आज आपको सचमुच में एक बहुत ही महत्वपूर्ण दवा मिलने जा रही है। बस आपको एक एक बात जो मैं बताऊंगा उसको ध्यानपूर्वक सुनना पड़ेगा, और वीडियो के लास्ट में आपको मैं पहले की तरह डोज बताऊंगा, जिससे आप खुद ही इस दवा का प्रयोग भी कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, स्पॉन्जिया टोस्टा की अगर बात करें तो ये जो है पेशेंट कैसा होता है, उसको ट्यूबरकुलर डायथिसिस होगी, कफ की प्रवृत्ति होगी, हमेशा रिस्पायरेटरी संबंधी समस्याओं से ग्रसित होगा, उसको आवाज में भारीपन होगा, कभी कभी गला उसका बैठ जाएगा, और तो और वो बहुत डरा डरा चिड़चिड़ा सा होगा, और तो और सबसे बड़ी चीज क्या होता कि एवरी एक्साइटमेंट में क्या होगा, उसको खांसी आने लगेगी। जनाब हंस रहे हैं तो खांस रहे हैं, रो रहे हैं तो खांस रहे हैं, बोल रहे हैं तो खांस रहे हैं, यानी एवरी एक्साइटमेंट में उनको कफिंग हो रही है। तो ये है स्पॉन्जिया टोस्टा साथी। इसके साथ ही साथ क्या होता है कि ऑल द एयर पैसेज, ध्यान दीजिएगा, जितने भी म्यूकस आउटलेट्स हैं, एयर पैसेज है बॉडी के अंदर, वो बिल्कुल सूखे सूखे से रहते हैं, जैसे कि नाक हो, गला हो, मुंह हो, कान हो, आंख हो, यानी कि ऑल द एयर पैसेज आर ड्राई, जिसकी वजह से क्या होता, उनको दिनचर्या उनकी गड़बड़। अब आप जरा सपोज करिए कि आपके गले में सूखापन महसूस हो, आप सही से कुछ निगल ही नहीं पा रहे, आपके आंखों में सूखापन महसूस होगा तो आपको सही से देखने में दिक्कत हो रही है, आपके जो है होठ सूखे हैं तो भी आपको दिक्कत हो। इस तरह की समस्याओं के लिए भी आपको स्पॉन्जिया टोस्टा बहुत ही महत्वपूर्ण दवा है। इसके साथ ही साथ साथियों, ऐसा महसूस होता है कि आपको कफ जो होती है ऐसा लगता है कि बार्किंग कफ है, जैसे कुत्ते खांस रहे हैं ऐसे आप खांस रहे हैं। क्रूपिंग कफ है, आपको जो है जैसे खांस रहे हैं तो खांसी आपकी कम होने का नाम नहीं ले रहे। हाँ, जैसे आप पानी पीते हो, जैसे आप कुछ खाना खाते हो, थोड़ी देर के लिए आपके खांसी में आराम मिल जाता। जब आप सोते हो, आदमी खाना खाता है, सोना चाहता है, आप सोने गए, जैसे आधी रात बीती, बस हुआ क्या कि आपको अचानक खांसी आने लगी, जिसकी वजह से आपकी नींद डिस्टर्ब हो गई, आप उठ करके बैठ गए। आप देख रहे हैं तो आप कहीं से पानी ढूंढ रहे हैं,
कि पानी मिल जाए, इसलिए कि आपको खांसी आ रही, जब आप पानी पी रहे हैं तो थोड़ा सा रिलीफ मिल जा रहा है। अगर इस तरह की समस्या साथियों आपको है तो स्पॉन्जिया टोस्टा आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दवा। कभी कभी आप देखे होंगे कि ऐसा महसूस होता है कि आपके गले में कोई चीज चोक कर गया हो, जैसे लगता है कि जो कोई प्लग जो है गले में चोक कर दिया गया हो। अब हो रहा है क्या, आप जो है सांस ही नहीं ले पा रहे हैं सही से, आप सही से जो है खांस नहीं पा रहे हैं, आप सही से बोल नहीं पा रहे हैं। तो इस तरह की अगर फीलिंग हो रही है तो स्पॉन्जिया टोस्टा साथियों आपके लिए बहुत ही अच्छी दवा है। इसके साथ ही साथ साथियों कभी कभी ऐसा आपको महसूस होता होगा कि हार्ट में भी आपको दिक्कत आने लगती है। आप जरा देखिए, हार्ट के लिए भी ये दवा बहुत ही अच्छी है उस कंडीशन में जब इस तरह की समस्या हो, जैसे कि आपको क्या होता है कि रात में लेटे हैं और अचानक आप सोए हुए गहरी नींद में अचानक आपके चेस्ट में और स्पेशली हार्ट के एरिया में अचानक आपको दर्द हुआ और ऐसा लग रहा है कि अचानक आपको बहुत भारीपन महसूस हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि हार्ट हमारा निकल के बाहर आ जाएगा, यानी कि सेंसेशन एज इफ सर्जिंग ऑफ हार्ट एंड एस्केप आउट फ्रॉम द चेस्ट। आपको ऐसा महसूस होता है। तो इस तरह की अगर समस्या है तो साथियों स्पॉन्जिया टोस्टा आप लीजिए, आपको तुरंत आराम मिलेगा। इसके साथ ही साथ आपको नींद डिस्टर्ब हो जा रही है, भाई स्वाभाविक सी बात है कि अगर हमें मध्य रात्रि में ही खांसी आने लगी, मध्य रात्रि में ही हमें जो है हार्ट में भारीपन और कॉन्स्ट्रिक्शन महसूस होने लगेगा, तो भला कोई कैसे सोएगा? तो नींद तो डिस्टर्ब होएगी। तो साथियों अगर आपको नींद डिस्टर्ब हो रही है और उसका कारण अगर जो मैंने बताया है ये है, तो इसके लिए भी ये दवा बहुत ही अच्छी दवा। साथियों मेल के केस में भी स्पॉन्जिया टोस्टा का बहुत अच्छा रोल है। स्वेलिंग ऑफ स्पर्मेटिक कार्ड जो है, स्पर्मेटिक कार्ड में अगर आपको स्वेलिंग हो जा रही है, आपको आर्काइटिस की प्रॉब्लम हो रही है, आपके टेस्टिकल में स्वेलिंग हो जा रहा है, और इसके साथ ही साथ जो है अब आपको, भाई स्वाभाविक सी बात है, ध्यान दीजिएगा भाई, जब टेस्टिकल में स्वेलिंग होगा, जब स्पर्मेटिक कार्ड में स्वेलिंग होगी, पेन होगा, टेंडरनेस होगी, भारीपन होगा, तो यू आर आल्सो सफरिंग फ्रॉम सेक्सुअल प्रॉब्लम। तो अगर ड्यू टू स्वेलिंग ऑफ स्पर्मेटिक कार्ड एंड टेस्टिकल्स आर्काइटिस, इफ यू आर सफरिंग फ्रॉम sexual debility, then स्पॉन्जिया टोस्टा इज द मेडिसिन। साथियों हमें उम्मीद है कि आपने स्पॉन्जिया टोस्टा को बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही सरलता के साथ समझ गए होंगे। अब आइए इसका प्रयोग करते हैं। साथियों कहा जाता है ना कि विदाउट नॉलेज ऑफ प्रॉपर डोजिंग स्पेशली होम्योपैथिक मेडिसिन यू डज नॉट गेट प्रॉपर रिस्पॉन्स ऑफ any medicine. So always and always keep attention during taking medicine. आपको दवा लेते समय सावधानी बरतनी चाहिए, उसकी पोटेंसी की, उसकी मात्रा का, ये बहुत जरूरी ध्यान रखना। अक्सर होता क्या है कि आप सही से दवा नहीं लेते हैं, दवा सही से काम नहीं करती है, होम्योपैथी को आप बदनाम करते हैं। नहीं, आपको डोज सही से समझना। अब आप समझिए कि अगर स्पॉन्जिया टोस्टा आपको कफ के केस में लेना है, आपको कफ बहुत ज़्यादा आ रही है, आपको सांस लेने में दिक्कत है जो मैंने बताया, ऐसे केस में आप स्पॉन्जिया टोस्टा मदर टिंचर 15-15 बूंद सुबह दोपहर शाम गुनगुने पानी में लीजिए ना, आपको 2 दिन में आराम मिलेगा। अगर आपको स्पर्मेटिक कार्ड में सूजन है, आप बहुत दिन से सफ़र कर रहे हैं, आपको जो है टेस्टिकल में सूजन है, लंबे समय से आप तमाम हेट्राजान और एंटी इन्फ्लामेटरी एलोपैथी से लेकर तमाम दवाएं खा के परेशान हो चुके हैं, आप लीजिए स्पॉन्जिया टोस्टा 30 में 2 महीना लीजिए, आप देखिएगा समस्या खत्म हो जाएगी। अगर इसके बावजूद भी आपको रिस्पांस नहीं मिलता है तो साथियों निश्चित रूप से देयर इज समथिंग रॉन्ग, कहीं न कहीं कुछ गड़बड़ी है। आप तुरंत अपने क्षेत्र के किसी होम्योपैथिक चिकित्सक से मिलिए। अगर आपको कहीं से कोई नहीं मिलता, स्क्रीन पर मेरा नंबर चल रहा है, आप कॉल करिए, कमेंट करिए,
कल्याणम शाखा के किसी भी ब्रांच में आके मिलिए, आपकी सेवा का समस्या का समाधान किया जाएगा। साथियों, आपकी सेवा और आपको संतुष्ट करना ही डॉक्टर एस बी तिवारी और कल्याणम सेवा का मुख्य उद्देश्य और धर्म है। आप स्वस्थ रहें, आप खुशहाल रहें, देश सेवा के लिए समर्पित रहें, हमारा यही धर्म है। साथियों, अगर आपको कल्याणम सेवा से या मुझसे परामर्श लेना है, आप अपना स्लॉट बुक करा लीजिए, क्लिनिक पर आके मिल लीजिए। आप व्हाट्सएप नंबर देखिए चल रहा है, इस पे अपना रिपोर्ट भेज करके और आप सलाह भी ले सकते हैं। ऑनलाइन सुविधा है, आपकी दवा घर तक भी पहुंच सकती है, इसलिए किसी तरह की कोई चिंता की जरूरत नहीं है। बस आपको माइंड को कंसंट्रेट करके ये मूड बनाना है कि डॉक्टर एस बी तिवारी जी से इलाज कराना है। साथियों, ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आप हमेशा देखते रहिए यूट्यूब चैनल डॉक्टर एस बी तिवारी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।